नमस्कार दोस्तों, ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इसमें मैं ये आपके लिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन लाया हूँ। आपके दिनस मंत्रालय में जो एलडीसी की वैकेंसीज हुई थी उसका रिजल्ट जारी हो गया है। तो यहाँ देखिए हम टाइपिंग के बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो ऑफिशियल नोटिफिकेशन में जो टाइपिंग का डेटा दे रखा है आपके, उसको एनालाइज करेंगे। ये आपका नोटिफिकेशन 16/4/2018 का है, ठीक है। तो चलिए डायरेक्ट मुद्दे की चीज़ पे चलते हैं। ये देखिए, ये आपके फेजेस थे फर्स्ट, तो आपने फर्स्ट फेज़ तो क्लियर कर ही लिया, ठीक है। अब आपके जो सेकंड फेज़ होगा वो होंगी टाइपिंग्स, और फिजिकली डिसेबल्ड कैंडिडेट्स की डायरेक्ट मेरिट आएंगी, ठीक है। उनको टाइपिंग्स में अपेयर नहीं होना होगा। अब देखिए, हिंदी में 10 मिनट की टाइपिंग होगी, 10 मिनट की एफिशिएंसी होगी, ठीक है। सेम इंग्लिश में होगी 10 मिनट की टाइपिंग, 10 मिनट की एफिशिएंसी। और सबसे मेन चीज़, ठीक है, आप लोग एक चीज़ ध्यान में रखिएगा कि कोई भी प्रोफेशनल 100 में से एक प्रोफेशनल बैठेगा, यानी जिसको पूरी तरह से टाइपिंग आती होगी, तो आपके मन में जो भी है सेक्रेटरीट हायर लेवल की पोस्ट, तो आप वो गेन कर सकते हैं, ठीक है। बस शर्त ये है कि आपको अपना बेस्ट देना होगा। यानी आप सोच रहे हैं कि 2 घंटे की टाइपिंग करके मैं बेस्ट निकाल लूँगा, तो ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। आपको हायर से हायर जितना गेन कर सकते हैं उतना लेना होगा। हाँ, कि 2 घंटे की टाइपिंग से आप क्वालिफाई तो कर जाएंगे, लेकिन जिस पोस्ट के लिए आप सोच रहे हैं वो पोस्ट, उसके लिए आपको मतलब जो देखिए 100 नंबर का पेपर होंगे आपके दोनों कुल मिला के, ठीक है, 100 नंबर के। तो जिस बच्चे को सेक्रेटरीट चाहिए उसको इस 100 में से मिनिमम 60 मार्क्स गेन करने पड़ेंगे, ज़्यादा नहीं 60, ठीक है। 60 नंबर ले आएंगे आपको, जो आपकी टॉप कैटेगरी है उसमें आप मिल जाएंगे, क्योंकि इनके बाद में जो मेरिट होगी वो जारी होगी, ठीक है। और ये देखिए, इसमें एक चीज़ है, ये 7 नंबर पॉइंट, इसका मैं मेक श्योर नहीं कर पा रहा हूँ, ठीक है। देखिए, इसको थोड़ा सा मैं हाईलाइट करना चाहूँगा आपके लिए। किसी अभ्यर्थी के लिए कंप्यूटर पर टंकण कार्य करना आवश्यक होगा। वह परीक्षा के समय तो अपना स्वयं का कंप्यूटर पेन और पेंसिल लाएगा, ठीक है। तो इसका थोड़ा सा डाउट है, अगर मेरी राय माने तो देखिए नीचे यहाँ नंबर दे रखे हैं 014127222520, ठीक है। तो यहाँ से आप हेल्प ले लीजिएगा यदि आप शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट हैं, ठीक है। आपका नंबर आ चुका है तो इसमें रिस्क नहीं है, ठीक है। तो सब्सक्राइब कीजिए आंसर की एजुकेशन को लेटेस्ट अपडेट के लिए। धन्यवाद।